एक कविता के माध्यम से हम दिशाएं सीखेंगे। क्या सीखेंगे? एक चिड़िया के बच्चे चार, एक चिड़िया के बच्चे चार, घर से निकले पंख पसार, घर से निकले पंख पसार, पूरब से पश्चिम को जाएं, उत्तर से दक्षिण को जाएं, घूम लिया हमने जग सारा, घूम घाम जग घर को आए, घूम घाम जग घर को आए, मम्मी को एक बात बताएं, मम्मी को एक बात बताएं, घूम लिया हमने सब सारा, घूम लिया हमने जग सारा, सबसे प्यारा घर हमारा, सबसे प्यारा घर हमारा। उसका घर कैसा? चिड़िया का घर कैसा है? प्यारा, अच्छा है। पूर्व दिशा किस तरफ है? पश्चिम, पश्चिम दिशा। और उत्तर दिशा, दक्षिण। तो चार दिशाएं हो गई, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। कितनी दिशाएं होती है? चार दिशाएं होती है। सूर्य किस दिशा से निकलता है? तो क्या ये कौन सी दिशा है? पूरब। सूर्य डूबता किस तरफ है? ये कौन सी दिशा है? कौन सी दिशा है? पश्चिम। पश्चिम दिशा हमारा। अब ये बताइए पूरब किस दिशा में होता है? पश्चिम किस दिशा में? पश्चिम इस तरफ। उत्तर किस दिशा में होगा? गुड। और दक्षिण? हाँ, वेरी गुड। अपन को चार दिशाएं होती है। ये कौन सी है? ये वाली, ये वाली, ये। आज अपन को दिशाओं का ज्ञान हो गया है इस कविता के द्वारा। पूरब दिशा ये है। अरे सूर्य किस तरह दिशा में निकलता है? तो कौन सी दिशा हो गई? तो आज हमारे क्या सीखा अपन ने? आज दिशाओं का ज्ञान सीखा है कि दिशाएं किस तरह चार दिशाएं होती है। चार दिशाएं